दोस्तों आज हम बात करेंगे चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट के बारे में। ये सिप्ला कंपनी की दवाई है और इसका इस्तेमाल सर्दी, जुखाम, सिर दर्द, बुखार, छींक आना और नाक बहने जैसी प्रॉब्लम्स में किया जाता है। इसमें मौजूद है पैरासीटामोल बुखार और दर्द कम करने के लिए, फिनाइलेफ्रीन बंद नाक को खोलने के लिए, कैफीन थकान और नींद कम करने के लिए और डाइफेनहाइड्रामाइन एलर्जी और छींक रोकने के लिए। इसकी डोज है दिन में 2 बार, मतलब एक सुबह एक रात। इसकी कीमत है लगभग 70 रुपए में 10 टैबलेट्स, लेकिन आपको ये किसी भी मेडिकल स्टोर पर 50 रुपए में इजीली मिल जाएगी। लेकिन ध्यान रहे, इसे बिना डॉक्टर की सलाह के ज्यादा दिन तक इस्तेमाल ना करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।